लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन के घंटे को क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। हेलो दोस्तों, प्राइमेक चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये हमारा पार्ट 2 है दोस्तों कि किस तरीके से हम बेरिंग चेंज करते हैं। अगर मोटर में आवाज आ रही होती तो किस तरीके से हम बेरिंग चेंज करते हैं और उसको हम सही करते हैं और कैसे हम सील डालते हैं। अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां जाके वीडियो देख सकते हैं या फिर इस आई पे क्लिक करके यहाँ पे वीडियो आप देख सकते हैं वो। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूंगा, अगर आपने मेरा चैनल अभी न्यू विजिट किया है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरीके से नई वीडियो डालते रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे दोनों नए बेरिंग हमारे ठुक चुके हैं बहुत ही आसानी से, और आपने देख लिया है किस तरीके से बेरिंग ठुकते हैं। अब इसका हम आगे का काम करते हैं। तरीके से कवर अब हम करते हैं दोस्तों इसको मोटर के पंप में फिट। आप कवर में फिट करेंगे तो ध्यान रखना आपको, ये आसानी से यहाँ पे जाएगा और ये जो आपको ब्लैक कलर का है ये आपका इसके बीच में लगेगा। यहाँ पे जब आप इसको लगाएंगे इस तरीके से तो ये साफट के बीच में आ जाना चाहिए। ये चीज ये यहाँ लगेगा। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, जो भी कभी भी हमारी सील लीक होती है तो ये पानी हमारी मोटर के अंदर को नहीं जाने देता है, जिससे कि हमारी मोटर में पानी नहीं जाता है तो हमारी मोटर फूकती नहीं है। तो ये इसलिए लगाया जाता है बीच में। तो इसको भी हम लगा लेते हैं। ये आसानी से चला गया है और पीछे से हम इसमें चोट मार देंगे या नीचे जमीन पे हम इसको इस तरीके से हम इसको ठोक लेंगे इस तरीके से, जिससे कि हमारा बेरिंग आसानी से बैठ जाए। अब दोस्तों इसे हम जैसे हमने निकाली थी वैसे इसके अंदर को हम फिट करेंगे, लेकिन पंप का काम हम लास्ट में करते हैं। सबसे पहले हम इसको इसी तरीके से हम इसमें फिट कर देंगे और आपको ध्यान रखना है कि कौन सा सिरा किधर है। अगर आपने ये वाला हिस्सा इधर डाल दिया और गलती से आपका गलत पड़ गया, आपका इधर का इधर हो गया, तो फिट तो आपकी मोटर हो जाएगी लेकिन उसके राउंड उल्टे हो जाएंगे, जैसे कि मैंने आपको पहले फर्स्ट टाइम में आपको बता दिया था। तो हमें जिस तरीके से हमें खोली है उसी तरीके से हमें डालनी है ये। तो हम इसको डाल लेते हैं। तो हमने दोस्तों ये यहाँ पे मोटर हमारे पूरी फिट कर दी है। यहाँ पे पेच भी लगा दिए हमने और साथ में जो हमारा निशान था उससे निशान हमने मिला लिए हैं और सब कुछ हमारा फिट हो चुका है। साथ में हमारा पंप रह गया है। अब दोस्तों हम डालते हैं इसमें सील डालते हैं। अब ये जो बेल्वो सील होती है इसे हम बेल्वो सील बोलते हैं। ये जो इसमें पुरानी वाली जो सील निकली है हमारी, इसको हम बेल्वो सील बोलते हैं। अब दोस्तों आपको फिट करने से पहले एक बात का आपको बहुत ध्यान रखना है। ये जो आप पॉइंट देख रहे हैं इस टाइप का, ये पॉइंट हमारा ऊपर रहेगा। आप देख रहे हैं कुछ अलग टाइप का आपको दिख रहा होगा पॉइंट सा ये, तो ये वाला जो पॉइंट है हमारा ये ऊपर की साइड में रहेगा। ये क्यों रहता है दोस्तों, जो आप यहाँ पे पंप देख रहे हैं ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा इस हिस्से पे रहता है, जिससे कि हमारा एक तरफ से पानी आता है और दूसरी तरफ से हमारा पानी चला जाता है। अगर ये हिस्सा इधर हो गया तो आपकी मोटर पानी नहीं उठा पाएगी। तो आपको ध्यान रखना है जब भी आप फिट करें तो ये वाला जो पॉइंट है ये हमेशा ऊपर की साइड रहता है, जिससे कि आधा पानी हमारा इधर से आए उधर को चला जाए। ये इसलिए होता है। तो ये अब हम इसका काम कर लेते हैं दोस्तों पंप का। तो पंप में सबसे पहले हम सील डालते हैं, उसके बाद एम्पलर डालते हैं। तो दोस्तों ये रही हमारे पास सील। जो इस मोटर में सील पड़ी हुई है ये बेल्वो सील कहलाती है। और इसके अंदर जो हमें सिस्टम दिख रहा है एक गुलाबी टाइप का जो दिख रहा है, रबड़ और गुलाबी टाइप का जो दिख रहा है, वो दोस्तों ये चीज है वो। ये अगर आपकी वो सही है तो उसी को रहने दें। अगर वो टूट गई है, रबड़ कट गई है, तब आप नई लगाएं। वरना मैं एक वीडियो बना दूंगा इसकी भी कि पूरी तरीके से हम सील कैसे चेंज करते हैं, लेकिन आज हम नहीं बता रहे हैं। आज हम सील डालना बताएंगे। अब इस सील का जो नीचे वाला पत्थर टाइप का जो दिख रहा है वो हमारा नीचे की साइड में जाएगा, इस टाइप से नीचे चला जाएगा। अब इसको आप पाने वगैरह से किसी चीज से आप इस पर चोट मार दीजिए, जिससे कि ये अंदर की साइड में चली जाए। मैंने यहाँ पे चोट मार दी है और ये सील हमारी अंदर चली गई। जो आप यहाँ पे एक कटा हुआ निशान देख रहे हैं चूड़ी वाला, जहाँ चूड़ी खत्म हो रही है वहाँ पे ये बिल्कुल साइज में आ गया है। उसके बाद दोस्तों हम इसमें जो एम्पलर था हमारा, ये रहा वो एम्पलर हमेशा ये वाली जो नीचे वाली साइड है, ये जो नीची साइड है और ये आप ऊंची साइड देख रहे हैं, तो ये वाली जो ऊंची वाली साइड है ये हमारी नीचे की साइड में रहेगी। इस टाइप से आप देख रहे हैं जो इसमें ये निकला हुआ है ऊपर की साइड में, तो ये हमारा नीचे की साइड में रहेगा, जिससे कि वो सील को दबाए रखता है। तो इस टाइप से आप इसको बहुत अच्छी तरीके से टाइट कर दें। एम्पलर दोस्तों हम लगा चुके हैं। उसके बाद लगाएंगे हम इस नट को, जिससे कि ये एम्पलर खुले ना, ये इसलिए होता है। वो इसको अच्छी तरह टाइट करके यहाँ पे एक एलपी की बूंद डाल देंगे, जिससे कि ये खुले ना। ये दोस्तों मैंने पेज भी टाइट कर दिया। अब इसमें मैं एक एलपी की बूंद डाल दूंगा, जिससे कि ये पेज खुल ना पाए। अगर इसमें घबराने की कोई बात नहीं है दोस्तों। अगर आपका पेज नहीं खुल रहा तो थोड़ी सी आग दिखाइए इसको, गैस वगैरह पे या कोई बत्ती से इसको आग दिलाई, आसानी से खुल जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती। उसके बाद दोस्तों इसके फाइनल में जो हमारे ये कवर है, इसके बाद हमारा इस कवर का नंबर आया है। पंप का कवर लगाने से पहले आपको ये रिंग जरूर चेक कर लेना है कि ये सही है या खराब है। अगर खराब हो तो आपको इसमें नया डाल देना है, जिससे कि इसमें लीकेज वगैरह ना हो, सांस ना ले पाए। तो चलिए हम इसको लगा देते हैं, क्योंकि ये सही है, इसी को लगा देते हैं। ये ऊपर का कवर हमने लगा दिया। उसके बाद ये पेच लगाएंगे हम, अच्छी तरीके से इनको टाइट करेंगे। दोस्तों हमने फाइनली में ये तीनों पेज भी लगा दी हैं अच्छी तरीके से, और मोटर भी हमारी बिल्कुल फ्री हो चुकी है। आप देख रहे हैं बिल्कुल फ्री हो चुकी है। अब हम इसको चला के देख लेते हैं।
पंप भी फिट कर चुके हैं, साथ में हम इसकी वायरिंग भी चेंज कर चुके हैं, हम सब कुछ इसमें चेंज कर चुके हैं, सील वगैरह सब कुछ। अब हम इसका फाइनल रिजल्ट देख लेते हैं कि क्या रिजल्ट हमारा। हम इसका लगाते हैं मेन प्लग, ये हमने लगा दिया है इसका मेन प्लग, और आप देख रहे हैं इसकी आवाज़, इसकी साउंड जो थी वो बहुत कम हो गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। ये हमने सब कुछ बेहतर तरीके से काम कर लिया है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों कैसी लगी हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा, और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और बेल आइकन के घंटे को क्लिक करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ। ओके, बाय बाय।